later. यार तो कैसे भाई और बहनों, मुझे आता है आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले एक पानी में तैरने वाली बोट। जी हाँ, हम बनाने वाले पानी में तैरने वाली बोट। और उसके लिए हमारे पास है इतनी सारी लकड़ियाँ। इसको हमने लिया है जंगल से, अपने पेड़ों से सूखी लकड़ियाँ। और यहाँ पर एक बहुत बड़ी नदी, यहाँ पर एक बहुत बड़ी नदी। और इस बोट को नीचे हम लगाने वाले इतनी सारी प्लास्टिक की बोतल। ये आप देख सकते हैं, इतने सारे हमारे पास प्लास्टिक की बोतलें। और इतने सारे प्लास्टिक की बोतल हमने की है एक कचरे से कलेक्ट, पूरी एक हमने पूरे गांव में ढूंढा, तब हमें जाके ये इतनी सारी बोतलें मिली है। और चलो लकड़ी को लगाते एक साथ बनाते अपनी बोट चौकनी, और उसके नीचे फिट करते ये पानी की बोतलें, और करते वीडियो को अपनी शुरुआत। और आप भी लाइक सब्सक्राइब ठोक दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते और बनाते अपनी पानी में तैरने वाली बोट। यहाँ पर एक बहुत बड़ी नदी, और इस नदी में हम तैराने वाले पानी अपनी बोट। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर है इतनी सारी बोतलें। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो हमारा पूरा सामान यहाँ पर है। तो चलिए इसको बनाते हैं। ये पहले लकड़ियाँ है उसको तोड़ते ऐसे, और बिछाते ऐसे चौकोनी तरीके से। तो चलो बिछाते। कब जाएगा ये? देखो देखो ये जा रहा है। हमारी बोट जो है वो पूरी डूब चुकी है। पहिला आपने जो बोट है वो डूब चुकी है। खड़े हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बोट दिखा दो। खड़े हो। अब आपने बोट जैसे अपना आदमी ऊपर आएगा, बोट ऊपर आ जाती है। तो चलो अभी अपना ये जो प्लान है वो फ्लॉप हो गया है, लेकिन अगली वीडियो में हम जरूर से बोट अच्छी तरीके से बनाएंगे। पूरी अपने जो ड्रम है, पानी के ड्रम, वो लगाएंगे इसके नीचे और इसी को तैरा के रहेंगे। तो चलो अभी मैं मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। अभी हम इसके साथ थोड़ी सी मस्ती करेंगे और मैं मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
है